Hello students, welcome to Eduate Education Anytime. In this video we will solve exercise 9.2. Question 1 mein diya hua hai, find the sum of odd integers from 1 to 2001. To isme 1 to 2001 ke liye humne odd integer consider karne hai, to 1 to 2000 ke beech odd integers jo honge that will be odd integers are 1, यहाँ पर लिख लेते हैं हम क्वेश्चन 1 के लिए, it is 1, 3, 5 and so on and up to 2001. तो यहाँ पर हम क्या देख पा रहे हैं कि first term is 1, so लिख लेते हैं यहाँ, a will be 1 and the common difference is here, 3 minus 1 is 2, 5 minus 3 is 2, so common difference is 2. So find the sum of odd integers from 1 to 2001. We have to find out this sum. Okay, so now we will find what are the total number of terms in this series. So we have the last term. Last term ko hum denote karte hain an se. So we have an is equal to 2001. So, an का फॉर्मूला होता है a plus n minus 1 d. So, this is equal to 2001. a की वैल्यू रख देते हैं, a की वैल्यू 1 है, 1 plus n minus 1. d की वैल्यू is 2, it is 2001. So, यहां से n minus 1, 2 आ जाता है, 2001 minus 1, 2000, ये आ जाता है 2000. So n minus 1 is equal to 2000 divided by 2. It is 1000. So n ki value aa jati hai 1001. So number of terms are 1001. Now we can apply the formula of Sn. Sum of n terms, it is n by 2. 2a plus n minus 1d. So n is 1001 divided by 2, 2 into a ki value rakh dete, a ki value 1 plus n is 1001 minus 1 and d ki value is 2. So it is equal to 1001 divided by 2 multiplied by bracket ke andar 2 into 1 is 2 plus 1000 minus 1 is 1000 and 1000 into 2 is 2000. So it is equal to 1001 by 2 multiplied by 2002. 2 se ye cancel out karega 1001 ke liye. So it is 1001 multiplied by 1001. So Sn will be equal to 1001 multiplied by 1001 is equal to 1002001. So sum of odd integer, odd integers from 1 to 2001 is 1002001. Question number 2, find the sum of all natural numbers lying between 100 and 1000 which are multiple of 5. So between dekhega, यहाँ पर था from 1 to 2001, इसका मतलब था कि 1 और 2001 को consider करना था, यानी from 1 to, अब यहाँ पर लिया है between 100 and 1000, तो यहाँ पर between का मतलब यह है कि 100 और 1001 को consider नहीं करना है, और इससे आगे की जो भी natural numbers होंगे, जो कि multiple of 5 होंगे, उनको हमने consider करना है, तो ये series आ जाती है 105, 110, 115, 115 and so on. तो इसको हम लिख लेते हैं, we have to find the sum, we have to find the sum, that is 105 plus 10110, क्योंकि 5 का difference लेंगे, 115, then 120 and so on up to 995. तो ये addition हमने निकालना है, sum of series हम कह सकते हैं, this is series और हमने sum of series निकालना है, sum of all these terms. So first of all we will find what are the number of terms.
जैसे हमने पहले क्वेश्चन में किया था, तो वी हैव दिस लास्ट टर्म, लास्ट टर्म इज 995, मीन्स वी हैव एन इज इक्वल टू 995. सो ए एन का फॉर्मूला होता है ए प्लस एन माइनस वन डी. और यहाँ पर देखिएगा ए इज 105 फर्स्ट टर्म एंड डी इज द कॉमन डिफरेंस विच इज 5. सो ए प्लस एन माइनस वन डी, दिस इज ए एन एंड इट इज इक्वल टू 995. ए एन इज 995 दिया हुआ है. सो नाउ ए की वैल्यू रख देते हैं 105 प्लस एन हमने फाइंड करना है एन माइनस वन, डी की वैल्यू इज 5, दिस इज इक्वल टू 995. फर्दर इसको सिंप्लीफाई करते हैं, एन माइनस वन इंटू 5 ये आ जाता है 995 माइनस 105, सो इट इज इक्वल टू 890. ओके, सो इट इज इक्वल टू 890. नाउ वी कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एन माइनस वन. सो एन माइनस वन विल बी इक्वल टू 890 डिवाइडेड बाई 5. 5 से कैंसिल आउट हो जाएगा. सो दिस विल बी इक्वल टू 178. सो वी कैन से एन इज इक्वल टू 178 प्लस 1. सो एन इज इक्वल टू 179. सो एन की वैल्यू हमने फाइंड कर ली, यहाँ पर एन इज इक्वल टू 179. सो वी कैन फाइंड नाउ एस एन. सो एस एन का फॉर्मूला एन वाई टू, टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी, एन 179 वाई टू, टू इंटू ए की वैल्यू 105 प्लस 179 माइनस 1 एंड डी की वैल्यू इज 5. नाउ इट इज इक्वल टू 179 बाई 2. 2 इंटू 105, प्लस 179 माइनस 1 इज 178 इंटू 5. और देखिएगा हम 179 बाई 2, 2 कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ बचा 105 प्लस यहाँ पर बचेगा 2, डिवाइड करेंगे 178 से, सो 89 बचेगा, 89 इंटू 5. 2 से 2 कैंसिल हो गया, सो इट इज इक्वल टू 179 ब्रैकेट में 105 एंड 89 इंटू 5 इज 445. सो इट इज इक्वल टू 179 मल्टीप्लाइड बाई 105 प्लस 445 इज 550. सो 179 इंटू 550 इज इक्वल टू 98450. सो आवर आंसर इज 98450. क्वेश्चन 3 करते हैं. इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, इन एन ए पी द फर्स्ट टर्म इज 2. सो इट इज गिवन दैट ए इज गिवन 2 एंड द सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म्स इज 1/4 ऑफ द नेक्स्ट 5 टर्म. इट इज गिवन दैट सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म इज 1/4 ऑफ नेक्स्ट 5 टर्म्स. सो दैट 20th टर्म इज माइनस 112. तो ए टू ए इज गिवन, फर्स्ट टर्म इज गिवन 2 एंड सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म्स. सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म्स का मतलब क्या है कि सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म्स, इट मीन्स एस 5. सो फॉर्मूला एस एन इज इक्वल टू एन वाई टू, टू ए प्लस एन माइनस वन डी, इस फॉर्मूला को हम यूज करेंगे. सो एस 5, एस 5 विल बी इक्वल टू एन वाई टू मीन्स 5 बाई 2, 2 a की वैल्यू इज 2 प्लस n माइनस 1, n माइनस 1 d. सो s 5 विल बी इक्वल टू 5 बाई 2, 2 इंटू 2 इज 4 प्लस n विल बी 5, 5 माइनस 1 इंटू d. सो हम कह सकते हैं s 5 विल बी इक्वल टू 5 बाई 2, 4 प्लस 4 डी.
यहाँ पर हम 2 कॉमन ले सकते हैं, 5 बाई 2 इंटू 2, 2 प्लस 2d, 2 से 2 कैंसिल, फाइनली हम कह सकते हैं एस 5 इज इक्वल टू 5 ब्रैकेट 2 प्लस 2d। अब दिया हुआ है कि दिस सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म इज 1/4 ऑफ द नेक्स्ट 5 टर्म। सो नेक्स्ट 5 टर्म के लिए यानी नेक्स्ट 5 टर्म नेक्स्ट 5 टर्म्स का मतलब क्या है कि a6 a7 a8 एंड सो ऑन। सो a6 विल बी a प्लस 5d, वी नो दैट फॉर्मूला, हम इससे भी फाइंड कर सकते हैं an इज a प्लस n माइनस 1d। सो a6 विल बी a प्लस 6 माइनस 1 5d। सो ए नेक्स्ट 5 टर्म्स क्या होंगे, a प्लस 5d a प्लस 6d एंड सो ऑन। तो हमने अब निकालना है सम ऑफ नेक्स्ट 5 टर्म, 5 टर्म्स। सो दिस विल बी इक्वल टू नाउ n/2। सो n/2 फॉर्मूला यही हमने लगाना है, इस फॉर्मूले को यूज करेंगे। n इज नाउ 5/2 2a, a यहां पर क्या जाता है नेक्स्ट 5 टर्म्स के लिए, a प्लस 5d। सो 2a प्लस 5d आ जाता है, 2a प्लस n माइनस 1, n तो 5 ही होगा, 5 माइनस 1 और यहां d रखेंगे। सो सम ऑफ नेक्स्ट 5 टर्म विल बी इक्वल टू 5/2 2 इंटू a प्लस 5d प्लस 5 माइनस 1 इज 4 इंटू d। इसी तरह से यहां पर भी 2 कॉमन ले लेते हैं, सो ये आ जाता है a प्लस 5d बचेगा प्लस 2d, 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा, इट इज इक्वल टू 5 a प्लस 5d प्लस 2d मतलब a प्लस 7d। नाउ इट इज गिवन दैट सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म, सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म्स इज इक्वल टू 1/4 ऑफ सम ऑफ नेक्स्ट 5 टर्म्स। तो सम ऑफ फर्स्ट 5 टर्म हमने निकाला हुआ है एस 5, सो रख देते हैं इसको 5, 2 प्लस 2d इज इक्वल टू 1/4। सम ऑफ नेक्स्ट 5 टर्म हमने निकाला हुआ है 5 a प्लस 7d, सो ये 5 से 5 कैंसिल हो जाएगा और ये 4 इधर आ जाएगा, सो 4 2 प्लस 2d इज इक्वल टू a प्लस 7d और a की वैल्यू यहाँ रख लेते हैं, a इज 2, सो इट इज 2 प्लस 7d और यहाँ पर 4 मल्टीप्लाई कर देते हैं, 4 इंटू 2 इज 8 प्लस 4 इंटू 2 इज 8d। सो 8d माइनस 7d ये आ जाता है 2 माइनस 8, सो d इज इक्वल टू 2 माइनस 8 मीन्स माइनस 6, d की वैल्यू माइनस 6 है और a की वैल्यू इज 2। नाउ वी कैन फाइंड आउट a20, सो a20 विल बी 20th टर्म, सो इट इज a प्लस 20 माइनस 1d सो इज इक्वल टू a प्लस 15d, a और d की वैल्यू रख देते हैं, सो a20 विल बी इक्वल टू a की वैल्यू इज 2, 15, d की वैल्यू इज माइनस 6, सो इट इज इक्वल टू 2 माइनस 90, सो ये आ जाता है 15 इंटू 6, और यहाँ पर 20 माइनस 1 इज 19, सो करेक्ट करेक्शन करिएगा, सो इट इज 19 एंड 19 इंटू 6 इज इक्वल टू माइनस 114, यहाँ माइनस 114 लिखेंगे। सो a20 फाइनली इट विल बी इक्वल टू 2 माइनस 114, इट इज माइनस 112, सो द 20th टर्म विल बी इक्वल टू माइनस 112, हेंस प्रूव्ड। यही हमने प्रूव करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, हाउ मेनी टर्म्स, हाउ मेनी टर्म्स का मतलब वी हैव टू फाइंड आउट n, हाउ मेनी टर्म्स ऑफ ap, ap दी हुई है माइनस 6, माइनस 11/2, माइनस 5 आर नीडेड टू गिव द सम माइनस 25। तो सम दिया हुआ है,
यानी एस एन दिया हुआ है -25, और इस सीरीज को अगर देखें ए इज द फर्स्ट टर्म, दिस इज -6 एंड डी इज द डिफरेंस विच इज इक्वल टू -11/2 --6। इसको सॉल्व कर लेते हैं, इक्वल टू -11/2 --+, तो ये आ जाता है 2 एलसीएम लेके -11+12 एंड दिस इज इक्वल टू 1/2। सो ए इज 6, डी इज 1/2, डी इज 1/2, ए इज 6 एंड डी इज 1/2। नाउ वी कैन फाइंड एन विद द हेल्प ऑफ दिस एस एन। एस एन इज गिवन -25, सो एस एन का फॉर्मूला क्या है, एन वाई टू 2a plus n minus 1d, this is -25 और n की वैल्यू तो हमने निकाली है, n by 2, 2a की वैल्यू रख देनी है, a is -6 plus n minus 1, d की वैल्यू is 1/2 and this is given -25। Now इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, इस 2 को इधर ले आएंगे, -25 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सो एन अंदर ब्रैकेट के -12 हो जाता है, 6 × 2 × -6 = -12 प्लस एन -1/2, इट इज इक्वल टू -25 × 2। सो ये देखिएगा एन फर्दर 2 एलसीएम ले लेते हैं, सो ये आ जाता है -24 प्लस एन -1 आ जाता है, ये इट इज इक्वल टू -50। सो 2 को फिर से हमने साइड चेंज करना पड़ेगा, यहाँ इन टू में आ जाएगा, सो वी कैन से एन -24 प्लस एन -1, दिस विल बी इक्वल टू -50 × 2। सो एन को मल्टीप्लाई करेंगे, -24n प्लस एन स्क्वायर माइनस n, it will be equal to -100। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फॉर्म में आ जाएगा, तो इसको हम लिख सकते हैं n square -24n minus n is equal to -25n plus 100 is equal to 0, और इसके हम फैक्टर कर सकते हैं 100 के, 100 के फैक्टर इज 20 × 5 इज 100 एंड 20 + 5 इज 25, सो इट इज 25 - 20n - 5n। स्प्लिट द मिडिल टर्म से इसके फैक्टर फाइंड आउट करेंगे, इट इज इक्वल टू 0, सो n -20 - 5n - 20, दिस इज इक्वल टू 0, सो n - 20 n - 5 इज इक्वल टू 0, सो वी कैन से n is equal to 20 or n is equal to 5. So both values of n will give the required sum. Question 5 करते हैं, इस question में दिया हुआ है कि इन एन एपीओ इफ पीएथ टर्म इज 1/q एंड क्यूएथ टर्म इज 1/p, प्रूव दैट द सम ऑफ फर्स्ट पीक्यू टर्म्स इज 1/2 PQ + 1, वेयर पी इज नॉट इक्वल टू क्यू। सो देखिएगा यहाँ पर पीएथ टर्म का मतलब ए पी इज गिवन 1/q एंड ए क्यू इज गिवन 1/p, तो इसको इक्वेशन की फॉर्म में लिखेंगे, ए एन का फॉर्मूला होता है ए प्लस एन माइनस वन डी, तो इससे एन की जगह पी और क्यू रखेंगे, तो ए पी इज टू 1/q दिया हुआ है, तो हम कह सकते हैं इस इक्वेशन को, यानी ए प्लस पी माइनस वन डी इज इक्वल टू आ जाता है 1/q, और ए क्यू इज इक्वल टू दिया हुआ है देखिएगा 1/p, तो ए क्यू हम इससे निकाल सकते हैं, यानी ए प्लस क्यू माइनस वन d इज इक्वल टू 1/p। इसको इक्वेशन 1 ले लेते हैं, इसको इक्वेशन 2 ले लेते हैं। अब इक्वेशन 1 को इक्वेशन 2 से सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो a से a कैंसिल हो जाएगा, सो वी कैन से p माइनस 1 d माइनस q माइनस 1 d
is equal to 1 by q minus 1 by p. So now d common ले देते हैं यहाँ पर p minus 1 और यहाँ बचेगा minus q minus 1 bracket is equal to p q यहाँ LCM ले लेते हैं. So it will be p minus q. So d further यहाँ common है. So it is p minus 1 minus q minus minus becomes plus. और माइनस वन से ये वन कैंसिल आउट हो जाता है. इट इज़ पी माइनस क्यू डिवाइडेड बाय पी क्यू. तो कह सकते हैं कि डी इंटू पी माइनस क्यू इज इक्वल टू पी माइनस क्यू डिवाइडेड बाय पी क्यू. तो फाइनली डी इज इक्वल टू पी माइनस क्यू अपॉन पी क्यू और ये पी माइनस क्यू डिनोमिनेटर में आ जाएगा इसके साथ साइड चेंज होके ये कैंसिल हो गया. मीन्स डी इज इक्वल टू वन अपॉन पी क्यू. हमने D फाइंड कर लिया. अब A फाइंड करेंगे किसी एक इक्वेशन से. तो इक्वेशन 1 लिख लेते हैं. A प्लस पी माइनस 1 D इज इक्वल टू 1 बाई क्यू और A की वैल्यू तो हमने फाइंड करनी है. P माइनस 1 D इज 1 बाई पी क्यू इज 1 बाई क्यू. सो A इज इक्वल टू 1 बाई क्यू और इसको साइड चेंज करेंगे तो माइनस हो जाएगा P माइनस 1 अपॉन पी क्यू. यहाँ एलसीएम ले लेते हैं पी क्यू तो यहाँ आ जाता है बचेगा पी माइनस वन. सो ए आ जाता है पी ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस पी प्लस वन आ जाएगा. माइनस मल्टीप्लाई होके माइनस वन के साथ प्लस वन दे देगा अपॉन पी क्यू. सो पी से पी कैंसिल हो गया. सो ए इज इक्वल टू वन बाई पी क्यू. सो ए और डी दोनों वन बाई पी क्यू आ गए. अब हमने निकालना है सम ऑफ फर्स्ट पी क्यू टर्म. तो सम ऑफ फर्स्ट पी क्यू टर्म के लिए फॉर्मूला लिख लेते हैं. फॉर्मूला है एस एन इज इक्वल टू एन बाई टू टू ए प्लस एन माइनस वन डी. इस फॉर्मूले का हम यूज करेंगे. तो हम कह सकते हैं कि एस सम ऑफ फर्स्ट पी क्यू टर्म यानी एस पी क्यू विल बी इक्वल टू एन बाई टू इज पी क्यू. सो पी क्यू बाई टू टू इंटू ए. ए की वैल्यू इज 1 बाई पी क्यू प्लस एन माइनस वन मीन्स पी क्यू माइनस वन एंड डी की वैल्यू इज ऑल्सो 1 बाई पी क्यू. सो यहाँ पर पी क्यू बाई टू ब्रैकेट के अंदर एल सी एम आ जाता है. देखिएगा पी क्यू एल सी एम आ जाएगा तो यहाँ बचेगा 2 प्लस पी क्यू माइनस वन. 2 से ये 1 कैंसिल होके 1 बचेगा. सो हम इसको एस पी क्यू लिखेंगे. पी क्यू से ये पी क्यू कैंसिल आउट हो जाएगा. सो यहाँ बचेगा पी क्यू प्लस वन. तो हम इसको लिख सकते हैं बाहर 1 बाई टू बचा हुआ है अंदर पी क्यू प्लस वन. तो यही हमने प्रूव करना था. एस पी क्यू इज इक्वल टू 1 बाई टू पी क्यू प्लस वन हैंस प्रूव्ड. क्वेश्चन 6 में दिया हुआ है इफ द सम ऑफ सर्टेन नंबर ऑफ टर्म्स ऑफ ए पी is 116. This means Sn is given. Sn is 116. Or sum of certain number. Let n number of turns. AP is given 25. So this will be the first term. A is 25. And D will be 22 minus 25. So it is equal to minus 3. So D is minus 3. Now we have to find the last term. Last term means we have to find out an. So an is equal to a plus n minus 1 d. So humne yahan par we have a and we have d. We don't have the value of n. So n ki value hum is equation se nikalenge. Sn ka formula hota n by 2 2 a plus n minus 1 into d. This is 116. So n by 2, 2 into a, a key value is 25, n minus 1, d is minus 3, this is equal to 116. So 2 ko hum idhar le jayenge, 116 into 2 ho jayega. So this n into 25 into 2 is 50.
n माइनस वन इंटू माइनस थ्री, यहाँ पर प्लस साइन आएगा, सो टू इंटू 25 इज 50 प्लस n माइनस वन इंटू माइनस थ्री, दिस इज इक्वल टू 116 इंटू टू इज इक्वल टू 232। तो इसको देखिएगा, फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, n और ये हो जाता है 50 और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे ब्रैकेट के अंदर, ये हो जाता है माइनस थ्री एन, माइनस माइनस बिकम्स प्लस थ्री, दिस इज इक्वल टू 232। सो नाउ n को मल्टीप्लाई करेंगे 50n, ओके, माइनस थ्री एन स्क्वायर प्लस थ्री एन इज इक्वल टू 232। तो वी कैन से माइनस थ्री एन स्क्वायर प्लस 50 प्लस थ्री इज 53n इज इक्वल टू 232। सो दिस इज नाउ माइनस थ्री एन स्क्वायर प्लस 53n माइनस 232 इज इक्वल टू 0। माइनस से इक्वेशन को थ्रू आउट डिवाइड करें तो ये आ जाता है 3n स्क्वायर माइनस 53n प्लस 232 इज इक्वल टू 0। अब इसके फैक्टर कर लेंगे 232 के, सो इसको हम लिख सकते हैं, देखिएगा, तो यहाँ देखिएगा 232 इंटू 3 इसके फैक्टर हो जाएंगे, यानी 232 इंटू 3 के फैक्टर्स हो जाते हैं, 232 इंटू 3 को हम लिख सकते हैं 24 इंटू 29 एंड 24 प्लस 29 इज 53, सो ये आ जाता है 3n स्क्वायर माइनस 29n माइनस 24n प्लस 232, दिस इज 0। नाउ दिस इज इक्वल टू, एन कॉमन ले लेते हैं, 3n माइनस 29 माइनस यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं 24, सो इट इज 8 कॉमन ले लेते हैं, 24 की जगह 8, सो इट इज इक्वल टू 3n माइनस 29 इज इक्वल टू 0। सो इसको हम लिख सकते हैं 3n माइनस 29 दूसरे ब्रैकेट में n माइनस 8 इज इक्वल टू 0। सो दिस इज 3n माइनस 29 n माइनस 8 इज इक्वल टू 0। तो इससे n की वैल्यू या तो 29 बाई 3 होगी, इसको 0 रखें, इसको 0 रखेंगे, n की वैल्यू 8 आ जाएगी, सो n कैन नॉट बी 29 बाई 3, ये पूरा नेचुरल नंबर होगा, सो हम कहेंगे कि n की वैल्यू जो होगी इसमें 8 हम सेलेक्ट करेंगे, सो n इज इक्वल टू 8। सो n इज इक्वल टू 8 विल बी द वैल्यू ऑफ राइट वैल्यू ऑफ दिस n। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द लास्ट टर्म, मीन्स वी हैव टू फाइंड आउट an। सो an इज इक्वल टू a प्लस n माइनस 1 d, सो n इज 8, सो a 8 विल बी इक्वल टू a प्लस 7 d, सो a 8 लास्ट टर्म इट विल बी, a की वैल्यू रख देते हैं, a इज इक्वल टू 25 प्लस 7 एंड d इज माइनस 6, सो इट इज 25 माइनस 42, सो 25 देखिएगा a प्लस 7 d, d की वैल्यू हमने क्या रखी है, d इज माइनस 3, हमने गलत रख लिया, d की वैल्यू माइनस 3 रखेंगे यहाँ पर, सो 7 इंटू 3 इज यहाँ पर ये आ जाएगा 21, सो लास्ट वैल्यू इज इक्वल टू 25 माइनस 21 इज 4, सो लास्ट टर्म विल बी 4 एंड ये आंसर होगा। क्वेश्चन 7 करते हैं, इस क्वेश्चन में दिया हुआ है फाइंड द सम टू n टर्म्स ऑफ द एपी, यानी Sn हमने फाइंड करना है इसमें, ये हमारा क्वेश्चन है, हुज kth टर्म इज 5k प्लस 1, kth टर्म दिया हुआ है, मीन्स ak इज गिवन, ak इज 5k प्लस 1, तो इससे हम सीरीज निकाल सकते हैं, a1 विल बी इक्वल टू 5 इंटू 1 प्लस 1, इट इज 6, सिमिलरली a2 विल बी 5 इंटू 2 प्लस 1, सो 5 टू 10, 10 प्लस 1 इज 11, a3 विल बी इक्वल टू 5 इंटू 3 प्लस 1, सो 5 इंटू 3 इज 15 प्लस 1, इट इज 16,
तो ये हमारी सीरीज आ जाती है 6, 11, 16। तो इससे हम यानी फर्स्ट टर्म विल बी 6 a1 एंड डी विल बी a2 - a1, 11 - 6 इज 5। और एस एन हमने फाइंड करना है, तो एस एन इज कल टू एन वाई टू 2a + n - 1d। सो एस एन विल बी इक्वल टू एन वाई टू, ए की वैल्यू रख देते हैं इट इज 6 + n - 1, डी की वैल्यू रख देते 5। सो एस एन इज इक्वल टू एन वाई टू 2 × 6 = 12 + n - 1 × 5। इसको एन वाई टू 12 + 5n, n - 1 5 = 5n - 5। सो फाइनली एस एन आ जाता है एन यानी 12 - 5 = 7। सो इसको 5n को पहले लिखेंगे 5n + 7। सो एस एन इजकल टू एन इंटू 5n + 7 डिवाइडेड बाई ये 2 यहाँ लिखेंगे। सो एस एन हमने फाइंड कर लिया, ये आंसर होगा। क्वेश्चन 8 करते हैं। इसमें दिया हुआ है इफ द सम ऑफ एन टर्म्स ऑफ ए पी इज पी एन प्लस क्यू एन स्क्वायर। सो एस एन इज गिवन, इट इज पी एन प्लस क्यू एन स्क्वायर, वेयर पी एंड क्यू आर कॉन्स्टेंट्स, फाइंड द कॉमन डिफरेंस। सो डी हमने फाइंड करना है इस क्वेश्चन में। तो देखिएगा एस वन फाइंड कर लेते हैं पहले। एस वन इज इक्वल टू पी इंटू 1 प्लस क्यू इंटू 1 स्क्वायर, 1 स्क्वायर इज 1, सो वी कैन से एस वन इज इक्वल टू पी प्लस क्यू। एस टू फाइंड कर लेते हैं, तो इसमें एन इजकल टू 2 रखते हैं। एस टू इज इक्वल टू पी इंटू 2 प्लस क्यू इंटू 2 स्क्वायर, 2 स्क्वायर इज 4, सो पी इंटू 2 इज 2p प्लस 4q। तो एस वन इज पी प्लस क्यू एंड एस टू इज 2p प्लस 4q। और एस वन को देखेगा, एस वन को हम कहते हैं ए वन, और एस टू होता है सम ऑफ टू टर्म्स, सम ऑफ फर्स्ट टू टर्म मीन्स ए वन प्लस ए टू। और एस टू माइनस एस वन हमें देता है ए वन प्लस ए टू माइनस ए वन ए टू। सो ए टू फाइंड करने के लिए एस टू माइनस एस वन करना पड़ेगा। एस टू इज 2p + 4q माइनस एस वन इज पी प्लस क्यू। सो ये आ जाता है 2p + 4q माइनस पी माइनस क्यू। ए टू आ जाता है 2p - p = p, 4q - q = 3q। सो ए टू इज पी प्लस 3q एंड ए वन फर्स्ट टर्म इज एस वन, और एस वन इज यू नो फर्स्ट टर्म इज एस वन, सो एस वन इज पी प्लस क्यू। अब डी कॉमन डिफरेंस इज ए टू माइनस ए वन, सो डी निकाल लेते हैं। ए टू की वैल्यू इज पी प्लस 3q माइनस ए वन इज पी प्लस क्यू, ब्रैकेट में लिखेंगे इसको। सो इट इज पी प्लस 3q माइनस पी माइनस क्यू। सो डी आ जाता है पी माइनस पी इज 0 एंड 3q - q = 2q, सो डी इज 2q। सो कॉमन डिफरेंस विल बी 2q। क्वेश्चन 9 करते हैं। क्वेश्चन 9 में दिया हुआ था सम ऑफ एन टर्म्स ऑफ टू अर्थमेटिक प्रोग्रेशन आर इन द रेशियो 5n + 4 ratio 9n + 6, फाइंड द रेशियो ऑफ देयर 18 टर्म्स। सो इट इज गिवन दैट, अगर हम बात करें सम ऑफ एन टर्म्स ऑफ टू अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, पहले को हम एस वन कह देते हैं, दूसरे को एस टू बोल सकते हैं। सो इट इज इक्वल टू 5n + 4 डिवाइडेड बाई 9n + 4। अगर हम फर्स्ट अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की बात करें, सो ए पी देर आर टू अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। फर्स्ट का पहला टर्म ए वन और कॉमन डिफरेंस डी वन ले लेते हैं। दूसरी सीरीज के लिए फर्स्ट टर्म ए टू ले लेते हैं, कॉमन डिफरेंस डी टू ले लेते हैं, एन इज सेम। सो नाउ एस वन अपॉन एस टू को हम कह सकते हैं इट विल बी इक्वल टू एन वाई टू 2a1 + n - 1 d1, और एस टू विल बी इक्वल टू एन वाई टू
2a2 plus n minus 1 d2. So n by 2 से n by 2 cancel हो जाएगा. So s1 upon s2 is this, and it is given s1 by s2 is 5n plus 4 upon 9n plus 4. So we can say 2a1 plus n minus 1 d1 upon 2a2 plus n minus 1 d2. It will be equal to 5n plus 4 upon 9n plus 4. इसको हम let this is equation 1. Now we have to find out ratio there 18 term. So we have to find out a18 divided by a18. ये first series के लिए और ये second series के लिए ये ratio हमने find करना है. So it will be equal to a plus 17d. A1 plus 17D1, क्योंकि फर्स्ट सीरीज के लिए A1D1 रखेंगे हम, और सेकंड सीरीज के लिए A2D2, मीन्स ये हो जाता है A2 plus 17D2. क्योंकि A18 is equal to A plus 17D. फॉर्मूला यूज करेंगे यहाँ पर, An is equal to A plus N minus 1D. N minus 1 means 18 minus 1, तो A18 आ जाता है A plus 17D. ये वैल्यू हमने फाइंड करनी है, इसको थोड़ा सा हम प्रोसीड करेंगे, यानी इसको हम लिख सकते हैं, अगर इसको 2 से रेशलाइज करें, सो a1 प्लस 17d1 अपॉन a2 प्लस 17d2, इसको हम 2 से रेशलाइज कर देते हैं, तो ऊपर वाला टर्म यानी न्यूमरेटर आ जाता है 2a1 प्लस 17 इंटू 2 इज 32, सो इसको लिख लेंगे हम, सो a2 प्लस 17 इंटू 2 d2, ये आ जाता है 2a1 प्लस 34d1 अपॉन 2a2 प्लस 34d2. इसको हम फर्दर लिख सकते हैं 2a1 प्लस 35 माइनस 1 d1 अपॉन 2a2 प्लस 35 माइनस 1 d2. ये है A18 पहली सीरीज का डिवाइडेड बाय A18 दूसरी सीरीज के लिए. तो इसको हम इक्वेशन का नाम दे देते हैं इक्वेशन 2. अब इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को हम देखें, इक्वेशन 1 का लेफ्ट हैंड पार्ट और इक्वेशन 2 का राइट हैंड पार्ट इज सेम एक्सेप्ट n इज इक्वल टू 35. तो फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2 n की वैल्यू हम मान सकते हैं कि 35 है. सो पुट n इज इक्वल टू 35 इन इक्वेशन 1. सो ये आ जाता है 2a1 प्लस, देखिएगा n को 35 रख देते हैं यहाँ पर, 35 माइनस 1 d1 इज इक्वल टू 5 इंटू 35 प्लस 4 डिवाइडेड बाई 9 इंटू 35 प्लस 4. यहाँ भी लिख देते हैं 2a2 प्लस 35 माइनस 1, एन को हमने 35 रखा हुआ है. तो इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये आ जाता है 5 इंटू 35 इज 175, 175 प्लस 4 इज 179 डिवाइडेड बाई 9 इंटू 35 इज 315 प्लस दिस इज 6. ओके, यहाँ पर हमने देखेगा 9n प्लस 6, ये इसको हमने करेक्ट करना पड़ेगा, 9n प्लस दिस इज 6. तो इसको हम यहाँ पर जहाँ भी ये लिखा हुआ है ये लिख लेते हैं यहाँ पर 9n प्लस 6. तो यहाँ पर 9n प्लस 6 आ जाएगा. सो 9 इंटू 35 इज 315 प्लस 6 इज 321. So, इसको हम इक्वेशन 3 मान लेते हैं. अगर हम इक्वेशन 2 और इक्वेशन 3 को कंपेयर करें तो देखिएगा लेफ्ट हैंड साइड, इक्वेशन 3 की लेफ्ट हैंड साइड देखें और इक्वेशन 2 की राइट हैंड साइड इज इक्वल. सो वी कैन कंक्लूड फ्रॉम
इक्वेशन 3 एंड इक्वेशन 4 कि A18 पहली सीरीज का डिवाइडेड बाय A18 दूसरी सीरीज यानी 18 टर्म रेशियो इज इक्वल टू 179 डिवाइडेड बाय 321. तो ये आंसर होगा. क्वेश्चन नंबर 10 करते हैं. इसमें दिया हुआ है इफ द सम ऑफ फर्स्ट पी टर्म मींस एसपी ऑफ एन एपी इज इक्वल टू द सम ऑफ फर्स्ट क्यू टर्म्स मींस एसक्यू. सम ऑफ फर्स्ट पी टर्म्स ऑफ एपी इज इक्वल टू सम ऑफ फर्स्ट क्यू टर्म्स मींस एसपी इज इक्वल टू एसक्यू दिया हुआ है. देन फाइंड द सम ऑफ फर्स्ट पी प्लस क्यू टर्म्स मींस वी हैव टू फाइंड आउट एसपी प्लस क्यू. तो एसपी इज इक्वल टू एसक्यू दिया हुआ है. एसपी क्या होगा? इट विल बी पी बाई टू 2a प्लस n माइनस 1. n की जगह हम p लिखेंगे p माइनस 1. सो p माइनस 1 इंटू d. सम ऑफ q टर्म्स इट विल बी q बाई 2 2a प्लस q माइनस 1 d. फॉर्मूला हमने यूज किया हुआ है sn इज इक्वल टू n बाई 2 2a प्लस n माइनस 1 d. ये फॉर्मूला हमने यूज करना है. नाउ ये 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा. इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर लेते हैं यानी ये आ जाता है 2ap प्लस p p माइनस 1d इज इक्वल टू 2aq प्लस q इंटू q माइनस 1d. इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं. ये आ जाता है 2ap प्लस p स्क्वायर माइनस p ब्रैकेट के अंदर आ गया इंटू d इज इक्वल टू 2aq प्लस ब्रैकेट के अंदर q मल्टीप्लाई कर देते हैं q स्क्वायर माइनस q आ जाता है इंटू d. सो 2ap इस टर्म को इधर ले आते हैं माइनस 2aq प्लस यह आ जाता है d को ब्रैकेट के अंदर ले जाएंगे. सो इट इज प्लस d को पी स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया पी स्क्वायर d माइनस प्लस माइनस इज माइनस माइनस पी डी इज इक्वल टू यहाँ बचेगा देखेगा क्यू स्क्वायर d माइनस क्यू d. अब हम पेयर बनाएंगे. ये पेयर तो पहले से ही बना हुआ है. इसमें 2a इज कॉमन p माइनस क्यू प्लस यहाँ पर पी स्क्वायर डी के साथ देखेगा इस टर्म को ले आते हैं माइनस क्यू स्क्वायर डी और माइनस पी डी इसके साथ इस टर्म को लिख लेते हैं प्लस क्यू डी आ जाता है. दिस इज इक्वल टू जीरो. सो यहाँ पर 2a p माइनस क्यू प्लस डी इज कॉमन पी स्क्वायर माइनस क्यू स्क्वायर माइनस डी यहाँ पर कॉमन है तो ये पी माइनस क्यू आ जाता है इज इक्वल टू जीरो. फर्दर हम 2a पी माइनस क्यू प्लस डी पी स्क्वायर माइनस क्यू स्क्वायर इज पी माइनस क्यू पी प्लस क्यू माइनस डी पी माइनस क्यू इज इक्वल टू जीरो. बीच में ये माइनस है. सो यहाँ पर ओवरऑल पी माइनस क्यू इज कॉमन यहाँ बचा 2a प्लस डी ब्रैकेट p प्लस क्यू माइनस देखिएगा p माइनस क्यू कॉमन लिया या p प्लस क्यू बचा और माइनस यहाँ बचेगा d. दिस इज इक्वल टू जीरो. अब p माइनस क्यू 2a प्लस यहाँ पर d कॉमन है तो d ये बचेगा p प्लस क्यू माइनस 1 ब्रैकेट के अंदर इज इक्वल टू जीरो. इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि इट इज p माइनस क्यू ब्रैकेट 2a प्लस p प्लस क्यू को पहले लिख लेते हैं माइनस 1 इंटू d. इस तरीके से इसको लिख लिया इज इक्वल टू जीरो. अब इस इक्वेशन से हम कह सकते हैं इसको इक्वेशन 1 मान लेते हैं. सो फ्रॉम इक्वेशन 1 p माइनस क्यू जीरो होगा
but it cannot be zero, as P is not equal to Q. So we can say 2A plus P plus Q minus 1 into D, it will be 0. इसको हम equation 2 मान लेते हैं. अब हमें निकालना है SP plus Q. तो SP plus Q, SN, इसमें हम N की जगह P plus Q रख देंगे. तो it will be P plus Q by 2. 2A plus P plus Q minus 1 into D. So this is P plus Q by 2. और ये वैल्यू इक्वेशन 2 से देखेगा, दिस वैल्यू इज 0. सो वी कैन से एस पी प्लस क्यू इज इक्वल टू 0. क्वेश्चन 11 करते हैं. इस क्वेश्चन में दिया हुआ है सम ऑफ द फर्स्ट पी क्यू आर टर्म्स ऑफ ए पी आर ए वी एंड सी. दिस ए मीन्स इट इज एस पी, वी मीन्स इट इज SQ, C means it is SR. So prove that A by P Q minus R plus B by Q R minus P plus C by R P minus Q is equal to 0. ये हमने prove करना है. तो as SP is given it is A, SQ is given it is B, SR is given it is C. तो इसको यानी formula हमें apply करेंगे, SN is equal to N by 2, 2A plus N minus 1 D. इस फॉर्मूला को हम यूज करेंगे. तो एस पी ए दिया हुआ है, एस पी मीन्स पी बाई टू, टू ए प्लस पी माइनस वन डी इज इक्वल टू ए, क्योंकि ये हमने यूज किया इक्वेशन को. और एस क्यू इज बी, तो हम कह सकते हैं कि क्यू बाई टू, टू ए प्लस क्यू माइनस वन इंटू डी इज इक्वल टू वी. और एस आर इज सी, इस इक्वेशन से हम कह सकते हैं आर बाई टू, टू ए प्लस आर माइनस वन डी इज इक्वल टू सी. इसको इक्वेशन वन कह देते हैं, इसको टू बोल देते हैं, इसको थ्री कह सकते हैं. अब हमने इस जो कि हमने प्रूव करना है, इससे हमें हिंट मिल रहा है ए बाई पी, बी बाई क्यू, सी बाई आर. पहले ये हमने फाइंड करना है. तो इस पी को हम इधर ले जा सकते हैं, इस पी को हम इधर ले जा सकते हैं. सो हम कहेंगे इक्वेशन वन को अगर हम आगे सॉल्व करें, तो ये कहती है कि ए बाई पी यानी वन बाई टू, टू ए प्लस पी माइनस वन डी इज इक्वल टू ए बाई पी. मीन्स हम कह सकते हैं फाइनली कि वन बाई टू को अंदर ले जाएंगे. सो इट विल बी वन बाई टू इंटू टू ए, इट विल बी A only. So A plus P minus 1 D by 2. 1 by 2 को इधर ले गए तो D by 2 लिख दिया, P minus 1 D by 2. So it is equal to A by P. इस final equation को हम equation 4 का नाम दे देते हैं. इसी तरह से हम इसको कह सकते हैं 1 by 2 2 A plus Q minus 1 D is equal to बी वाई क्यू. और इसको फाइनल इक्वेशन हम लिख देंगे ए प्लस क्यू माइनस वन इंटू डी वाई टू इज इक्वल टू बी वाई क्यू. इक्वेशन 5 कह देते हैं इसको. अब इसको हम कह सकते हैं फर्दर वन बाई टू, टू ए प्लस आर माइनस वन डी वाई टू, आर माइनस वन डी इट विल बी इक्वल टू सी वाई आर. और इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे, ए प्लस वन बाई टू को अंदर ले जाएंगे जैसे हमने ऊपर किया है, आर माइनस वन डी बाई टू इज इक्वल टू सी वाई आर. इक्वेशन 6. अब हम प्रूव करना है, हमने इस जो हमने प्रूव करना है बॉक्स में दिया हुआ है, इसमें ए बाई पी आ गया, वी बाई क्यू, सी वाई आर. अब हमने ए बाई पी को क्यू माइनस आर से, वी बाई पी को आर माइनस पी से, और सी वाई आर को P माइनस क्यू से मल्टीप्लाई करना. अब हम क्या करेंगे देखिएगा, यानी इक्वेशन 4 मल्टीप्लाइड बाई क्यू माइनस आर प्लस इक्वेशन 5 मल्टीप्लाइड बाई आर माइनस पी प्लस इक्वेशन 6
मल्टीप्लाइड बाई देखेगा पी माइनस क्यू। इस स्टेप को हम करेंगे तो देखिएगा इक्वेशन फोर क्या है। इक्वेशन फोर यानी a प्लस पी माइनस वन डी वाई टू, इसको हमने मल्टीप्लाई करना है q माइनस आर से। सो q माइनस आर से मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस इक्वेशन फाइव लिख लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड, a प्लस क्यू माइनस वन डी वाई टू, इसको हमने मल्टीप्लाई करना है इक्वेशन r माइनस पी से। सो r माइनस पी से मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस इक्वेशन सिक्स लिख लेते हैं, इक्वेशन सिक्स का लेफ्ट हैंड साइड a प्लस आर माइनस वन डी वाई टू को मल्टीप्लाई करना है हमने इक्वेशन सिक्स को p माइनस क्यू से, p माइनस क्यू। और अब हम ये राइट साइड लिख देते हैं, यानी a बाई पी को मल्टीप्लाई किया हमने q माइनस आर से, प्लस b बाई क्यू को मल्टीप्लाई किया r माइनस पी से, प्लस सी वाई आर को हमने मल्टीप्लाई किया पी माइनस क्यू से। अब इसको फर्दर सॉल्व कर देते हैं। फर्दर देखिएगा ए को मल्टीप्लाई करेंगे क्यू माइनस आर से, तो ए मल्टीप्लाइड बाई क्यू माइनस आर। इसके बाद सेम टर्म लिख लेते हैं दूसरे टर्म का, ए प्लस ए मल्टीप्लाइड बाई आर माइनस पी, प्लस सिमिलर टर्म लिख लेते हैं ए को पी माइनस क्यू से मल्टीप्लाई करके ए पी माइनस क्यू। और बाकी जो टर्म्स बचे हुए हैं अब लिख लेते हैं हम। यहाँ बचा हुआ है देखिएगा पी माइनस वन डी वाई टू इंटू क्यू माइनस आर, और सेकेंड टर्म में बचा हुआ है क्यू माइनस वन डी वाई टू इंटू आर माइनस पी, और थर्ड में बचा हुआ है r माइनस वन डी वाई टू इंटू पी माइनस क्यू। दिस इज इक्वल टू ए वाई पी क्यू माइनस आर प्लस बी वाई क्यू आर माइनस पी प्लस सी वाई आर पी माइनस क्यू। नाउ इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ a कॉमन ले लेते हैं ब्रैकेट के अंदर q माइनस आर प्लस आर माइनस पी प्लस पी माइनस क्यू आ जाता है। इसी तरह से प्लस यहाँ पर डी वाई टू ओवरऑल कॉमन है। अब यहाँ बचेगा पी माइनस वन क्यू माइनस आर, इस ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं, इट विल बी पी क्यू माइनस पी आर, पी क्यू माइनस पी आर माइनस क्यू प्लस आर। इसी तरह से सेकेंड टर्म में डी वाई टू कॉमन ले लिया, इट इज क्यू आर, ब्रैकेट मल्टीप्लाई कर देते हैं क्यू आर माइनस पी क्यू माइनस आर प्लस पी। थर्ड टर्म से डी वाई टू कॉमन ले लिया, सो इट इज आर माइनस वन मल्टीप्लाई बाई पी माइनस क्यू, इट इज पी आर माइनस क्यू आर माइनस पी प्लस क्यू, एंड इट विल बी इक्वल टू ए बाई पी क्यू माइनस आर प्लस बी बाई क्यू आर माइनस पी प्लस सी वाई आर पी माइनस क्यू। नाउ देखिएगा यहाँ पर आर से आर कैंसिल हो जाता है, देखिएगा क्यू माइनस आर प्लस आर माइनस पी प्लस पी माइनस क्यू। सो यहाँ पर ये हमने गलत लिख लिया पी माइनस क्यू, सो क्यू से क्यू कैंसिल, पी से पी कैंसिल, आर से आर कैंसिल, तो यहाँ क्या बचेगा a मल्टीप्लाइड बाई ब्रैकेट के अंदर जीरो, इट इज जीरो। सो प्लस डी वाई टू, अंदर देखेगा पी क्यू प्लस का है, यहाँ पर पी क्यू माइनस का है कैंसिल हो गया, पी आर माइनस का और पी आर प्लस का कैंसिल हो गया, क्यू आर प्लस का क्यू आर माइनस का कैंसिल हो गया, माइनस क्यू से प्लस क्यू कैंसिल, माइनस पी से प्लस पी कैंसिल, माइनस आर से प्लस आर कैंसिल। सो इट इज़ जीरो, डी वाई टू इंटू जीरो इज जीरो। सो मीन्स राइट साइड लेफ्ट साइड यहाँ पर जीरो आ गई, और लेफ्ट साइड को देखिएगा राइट साइड को हम इस साइड चेंज कर लेते हैं, राइट साइड को पहले लिख लेते हैं, सो वी कैन से ए बाई पी
q minus r plus b by q r minus p plus c by r p minus q. It will be equal to left side में 0 आया था, so हम 0 यहाँ लिख लेते हैं. So यही हमने प्रूव करना था, hence proved. क्वेश्चन नंबर 12 में दिया हुआ है द रेशियो ऑफ द सम्स ऑफ एम एंड एन टर्म्स ऑफ ए पी इज एम स्क्वायर अपॉन एन स्क्वायर सो दैट द रेशियो ऑफ एम एथ एंड एन एथ टर्म इज 2m माइनस 1 डिवाइडेड बाई 2n माइनस 1 मीन्स वी हैव टू प्रूव ए एम एथ टर्म इज ए एम डिवाइडेड बाई ए एन is equal to 2m minus 1 upon 2n minus 1 ये हमने प्रूव करना है तो AP देखेगा AP का sum of m and n terms of AP is m square by n square इसको इस तरह से लिखेंगे कि it is given Sn upon Sn is given it is m square by n square तो Sm होगा m by 2 फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं m by 2 2a plus 2a plus m minus 1 so m minus 1 d divided by sn का मतलब होगा n by 2 2a plus n minus 1 d it is equal to m square by n square so यहाँ पर इस 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये m मल्टीप्लाइड बाई 1 बाई 2 है एंड n मल्टीप्लाइड बाई 1 बाई 2 तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और m को हम यहाँ से m स्क्वायर यानी 1m कैंसिल हो जाएगा मीन्स m बचेगा और इस n से n स्क्वायर डिवाइड करेंगे तो यहाँ n बचेगा फाइनली हम लिख सकते हैं कि 2a प्लस m माइनस 1 d upon 2a plus n minus 1 d will be equal to m by n. इस इक्वेशन को हमने सिंप्लीफाई कर दिया इसको हम इक्वेशन 1 मान सकते हैं और हमने प्रूव करना है कि am upon an is equal to 2m minus 1 upon 2n minus 1 तो इसकी हम लेफ्ट हैंड साइड लिख लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड इज am upon an तो एम हो जाएगा फॉर्मूला से ए एन का फॉर्मूला होता है ए प्लस एन माइनस वन डी तो एम लिखेंगे हम ए प्लस एम माइनस वन डी सो दिस डिवाइडेड बाई ए प्लस एन माइनस वन डी तो इसको फर्दर हम कह सकते हैं देखिएगा ए प्लस एम माइनस वन डी अपॉन ए प्लस एन माइनस वन डी क्योंकि हमने इसको इक्वेशन वन की फॉर्म में लाना है इक्वेशन वन की लेफ्ट हैंड साइड की फॉर्म में लाना है तो अगर हम कंपेयर करें यहाँ पर ए टू से मल्टीप्लाई हो रहा है तो हमने इस इक्वेशन को टू से रेशलाइज करना पड़ेगा सो ए एम अपॉन ए एन विल बी इक्वल टू ए प्लस एम माइनस वन डी डिवाइडेड बाई ए प्लस एन माइनस वन डी और इसको हमने टू से रेशलाइज कर दिया अब इसको हम आगे लिख सकते हैं कि ए एम अपॉन ए एन विल बी इक्वल टू टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाता है टू ए प्लस टू एम माइनस वन डी अपॉन टू ए प्लस टू एन माइनस वन डी इसको फर्दर हम लिख सकते हैं टू ए और इसको टू को ब्रैकेट के अंदर ले जाएंगे टू एम माइनस टू आ जाता है और टू एम माइनस टू को हम क्या लिखेंगे देखिएगा टू एम माइनस वन माइनस वन इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं into d upon इसको लिख सकते हैं 2a plus 2n minus 2 हो जाता है ये 2 को ब्रैकेट के अंदर ले जाए और इसको फर्दर हम लिखेंगे 2n minus 1 minus 1 ये am by an आ गया equation 2 लिख देते हैं इसको अगर हम equation 1 और equation 2 को compare करें तो यहाँ पर क्या है देखिए m और यहाँ पर क्या आ गया 2m minus 1 तो equation 1 को हम री इंट्रोड्यूस कराएंगे सो इक्वेशन वन
put in equation 1, m is equal to 2m minus 1 and n is equal to 2n minus 1. जहां पर m है उसको 2m minus 1 रिप्लेस कर देंगे, n को 2n minus 1 रिप्लेस करेंगे इक्वेशन 1 में, तो देखिएगा क्या आ जाता है, 2a plus m की जगह 2m minus 1 minus 1 upon 2a plus n की जगह 2n minus 1 minus 1, हम ये लिख देते हैं, this is equal to, यहां m की जगह 2m minus 1 आ जाएगा और n की जगह 2n minus 1. इसको हम equation 3 कह सकते हैं. अब equation from equation 2 and equation 3. अगर इस equation को observe करें तो देखेगा कि इस equation का यानी equation 2 का right hand part और equation 3 का left hand part is same. So we can conclude that am by an is equal to 2m minus 1 upon 2n minus 1. यही हमने प्रूव करना था. क्वेश्चन 13 करते हैं. इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, इफ सम ऑफ n टर्म्स ऑफ n ap इज 3n स्क्वायर प्लस 5n, दैट मींस sn इज गिवन 3n स्क्वायर प्लस 5n and its mth term is 164. Mth term diya hua hai 164. So am is given, it is 164. Find the value of m. M ki value humne find karni hai. So am is 164. Am kya hota hai? A plus m minus 1d. It is 164. इसको हम equation 1 मान लेते हैं. अब first term को हम और d की value को sn की help से हम first term और d की value find करेंगे. देखेगा इस equation से यानी इस equation से sn से put n is equal to 1 and n is equal to 2. So we can get s1. S1 will be equal to 3 into 1 square plus 5 into 1. तो ये आ जाता है 3 into 1 square, 3 plus 5, 8. S2 will be equal to 3 into 2 square plus 5 into 2. So ये आ जाता है 2 square is 4, 4 into 3 is 12, 12 plus 5 into 2 10, 22 आ जाता है. तो S2 is 22. S1 का मतलब A1 होता है, A1 is 8. और S2 का मतलब होता है A1 plus A2. So A1 plus A2 is 22. अब S2 minus S1 हमें दे देगा A1 plus A2 minus A1 means A2. So A2 हम find कर सकते हैं 22 minus 8, it is 14. So A2 is 14. और इस A1 को हम first term कहेंगे, A is 8. और A2 minus A1, D1 होता है. So it is equal to 14 minus 8 is 6. So D1 is equal to 6. तो A की value 8 है और D की value, D1 नहीं, this is D. So D is common difference. D is 6. So now A equation 1 लिख लेते हैं दोबारा से. Equation 1. Equation 1 क्या? A plus. A कितना है हमारा? A is 8. So 8 plus M minus 1. D की value is 6 is equal to 164. तो so, m minus 1 into 6 is 164 minus 8. It is 156. So it means m minus 1 is equal to 156 by 6. 6 is 26 times divide होगा. So m की value आ जाती है. M is equal to 26 plus 1 is 27. So m की value will be 27. Question 14 इसमें दिया हुआ है. Insert 5 numbers between 8 and 26 such that the resulting sequence is an AP. तो हमने 8 और 26 के बीच में 5 numbers insert करने हैं so that the resulting sequence is AP. So let we are introducing here A1, A2,
A3, A4 and A5. So this 8, A1, A2, A3, A4, A5, A26 are in AP. So this will be first term and this 26 will be, क्योंकि 5 हमने insert किए हैं, तो 5, 6, 7, this will be 7th term. So we can write A 7th term, okay, this will be 7th term. क्योंकि हमने 8 और 26 के बीच में 5 number insert किए हुए, so A 7 will be equal to 26. Now A 7 is A plus 6, 7, A plus 7 minus 1 D, 7 minus 1 means 6 D. So A plus 6D is 26 and the value of A in this equation, A is first term and it is 8. So hum ye 8 rakh dete, 8 plus 6D is equal to 26. Of 6D ki value aa jati hai 26 minus 8 and it is equal to 18. So D hum keh sakte hai 18 by 6. So D is equal to 3. D की value 3 आ गई. A हमारे पास A is 8. So we can find the other terms. Means A1, it will be equal to A plus D. A2 will be A plus 2D. A3, it will be A plus 3D. A4, it will be A plus 4D. A5, it will be A plus 5D. So A is 8, 8 plus 3, it is 11. So next one will be 11 plus 3 add karte chale jayega ya ye value rakh dijiyega. A is 8, so it is 8 plus 2 into D, D ki value is 3. So ye aa jata hai 8 plus 6 is 14. Similarly, this is 8 plus 3 into 3. 3, 3, 9 plus 8 is 17. So it is equal to 8 plus 4 into 3. 4, 3 is 12 plus 8 is 20. Similarly, A is 8 plus 5 into 3. 5, 3, 15 plus 8 is 23. So the required 5 terms are, so these 5 numbers are 11, 14, 17, 20 and 23. Question 15 karte hain. So question 15 mein, if a ki power n plus b ki power n divided by a to the power n minus 1 plus b to the power n minus 1 is the am, arithmetic mean, between A and B, then find the value of N. N हमने find करना है. So this is the arithmetic mean. और A और B के बीच arithmetic mean को हम लिखते हैं. Arithmetic mean is equal to A plus B by 2. We know that. So arithmetic mean दिया हुआ है A to the power N plus B to the power N divided by A की power N minus 1 plus B की power N minus 1. So it is given A plus B by 2. Cross multiply कर देते हैं. So 2 इधर आ जाएगा. इसको लिखेंगे 2 into A की power N plus B की power N. तो cross multiplication से इसको हम लिखेंगे further 2 A की power N plus 2 B की power N. 2 इसमें multiply होगा और A plus B इसके साथ आएगा. So it is equal to A plus B A to the power N minus 1 plus b to the power n minus 1. Further इसको solve कर लेते हैं. So 2 a की power n plus 2 b की power n is equal to a को multiply करेंगे पहले इस break पूरे bracket के साथ. So it will be a into a की power n minus 1 plus a into b n minus 1 plus b into a की power n minus 1 plus b into b की power n minus 1. So ये देखेगा ये आ जाता है a का मतलब a की पावर 1, b का मतलब b की पावर 1. तो ये आ जाता है a की पावर 1 plus n minus 1 plus a into b की पावर n minus 1
प्लस बी इंटू ए की पावर एन माइनस वन प्लस बी की पावर वन प्लस एन माइनस वन। अब इसको वन से वन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ बी पर वन से वन कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा ए की पावर एन प्लस ए इंटू बी की पावर एन माइनस वन प्लस बी इंटू ए की पावर एन माइनस वन, और यहाँ बच जाएगा बी की पावर एन। तो ये है हमारा टू ए की पावर एन प्लस टू बी की पावर एन। अब हमने ये सब साइड चेंज करनी है, तो इसको हम फर्दर लिख सकते हैं टू ए की पावर एन माइनस ए की पावर एन, तो ये आएगा ए की पावर एन बचेगा यहाँ पर, तो यहाँ हम लिखेंगे ए की पावर एन और टू बी की पावर एन माइनस बी की पावर एन, तो यहाँ बचेगा बी की पावर एन। इट इज इक्वल टू, इधर ये बच जाएगा ए इंटू बी की पावर एन माइनस वन प्लस बी इंटू ए की पावर एन माइनस वन। अब हम देखिएगा नेक्स्ट स्टेप में यानी ए की पावर एन, और इधर साइड चेंज करेंगे, इसके साथ पेयर बनाएंगे ए की पावर एन माइनस वन इंटू बी का, इसका पेयर बनाएंगे। तो ए की पावर एन के साथ, और ये साइड होने चेंज होने के बाद माइनस में आ जाएगा, माइनस बी इंटू ए की पावर एन माइनस वन प्लस इधर बचा बी की पावर एन, और इधर लिख लेते हैं माइनस, इधर आके माइनस हो जाएगा ए इंटू बी की पावर एन माइनस वन, दिस इज इक्वल टू जीरो। अब इसमें देखिएगा यहाँ पर ए की पावर एन है और यहाँ ए की पावर एन माइनस वन है, तो यहाँ ए की पावर एन माइनस वन हम कॉमन ले सकते हैं लोअर पावर को। अब यहाँ पर क्या बचेगा, ए की पावर एन अपॉन ए की पावर एन माइनस वन माइनस बी बचेगा। सिमिलरली यहाँ हमने बी की पावर एन माइनस वन कॉमन लिया, ओके, तो यहाँ बचेगा देखिएगा, यहाँ हम लिख लेते हैं पहले इस टर्म को लिखेंगे, तो ये यहाँ क्या बचेगा, माइनस ए इंटू बी की पावर एन माइनस वन अपॉन बी की पावर एन माइनस वन, और इसको इधर लिख लेते हैं प्लस बी की पावर एन अपॉन बी की पावर एन माइनस वन, दिस विल बी ज़ीरो। सो नाउ ये हमने यहाँ पर देखिएगा, ये हमने डिवाइड किया था तो ये बी बच गया था, सो ए एन माइनस वन। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो देखिएगा, ये मैं यहाँ लिख ले रहा हूँ, सो ए की पावर एन और ये माइनस में पावर हो जाएगी माइनस एन माइनस वन, तो ये आ जाता है ए की पावर एन माइनस एन प्लस वन, मीन्स फाइनली क्या बचेगा इसमें ए, तो यहाँ पर ए बचेगा माइनस बी, माइनस बी की पावर एन माइनस वन। सिमिलरली बी की पावर एन माइनस वन से ये बी की पावर एन माइनस वन कैंसिल आउट हो गया, और यहाँ बचेगा देखिएगा, क्योंकि हमने माइनस माइनस से माइनस डिवाइड होके यहाँ प्लस बच जाएगा, और ये बचेगा ए, और जब हम इसको माइनस इससे डिवाइड किया तो यहाँ माइनस बचेगा, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ बी की पावर एन माइनस एन प्लस वन हो जाएगा, जैसे हमने ये सॉल्व किया हुआ है इसी तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर बी बच जाएगा, दिस इज इक्वल टू ज़ीरो। अब इसमें ए माइनस बी इज कॉमन, सो ए माइनस बी कॉमन ले लेते हैं, ए की पावर एन माइनस वन माइनस बी की पावर एन माइनस वन, एक्चुअली इसके हमने फैक्टर कर दिए, दिस इज इक्वल टू ज़ीरो। सो नाउ वी कैन से ए की पावर एन माइनस वन माइनस बी की पावर एन माइनस वन इट इज इक्वल टू ज़ीरो, क्योंकि अगर ए माइनस बी ज़ीरो रखेंगे, सो ए माइनस बी जीरो रखेंगे, इससे ए माइनस बी जीरो रखने से ए इज इक्वल टू बी, एंड ए इज नॉट इक्वल टू, ए कैन नॉट बी इक्वल टू बी, एज सो एज ए कैन नॉट बी इक्वल टू बी, सो ए माइनस बी कैन नॉट बी इक्वल टू जीरो, सो वी विल हैव दिस इक्वेशन। इसको फर्दर हम सॉल्व करेंगे, नाउ इसको हम लिख सकते हैं, देखिएगा यहाँ पर लिख लेते हैं, सो ए की पावर एन माइनस वन इज इक्वल टू बी की पावर एन माइनस वन, सो वी कैन राइट ए की पावर एन माइनस वन अपॉन बी की पावर एन माइनस वन इज इक्वल टू वन, मीन्स ए अपॉन बी की पावर कॉमन पावर हो गई है, इसकी पावर एन माइनस वन इज इक्वल टू, और वन को हम लिख सकते हैं ए अपॉन बी की पावर ज़ीरो,
यहाँ पर यही, यहाँ हमने 1 को हमने, क्योंकि बेस सेम लेना है, 1 को हम लिख सकते हैं a अपॉन b की पावर 0, किसी की भी पावर 0 इज 1, सो इससे क्योंकि बेस सेम हो गया, पावर रूल से हम कह सकते हैं कि n माइनस 1 इज इक्वल टू 0, n माइनस 1 इज इक्वल टू 0 मीन्स n की वैल्यू आ जाती है 1, सो द वैल्यू ऑफ n विल बी इक्वल टू 1, सो ये क्वेश्चन 15 का आंसर होगा, n इज इक्वल टू 1. क्वेश्चन 16 करते हैं. इस क्वेश्चन में दिया हुआ है बिटवीन 1 एंड 31 m नंबर्स हैव बीन इंसर्टेड इन सच ए वे दैट द रिजल्टिंग सीक्वेंस इज एन ए पी एंड द रेशियो ऑफ 7th एंड m माइनस 1th नंबर्स. दिस रेशियो आर 5:9. फाइंड द वैल्यू ऑफ m. तो इसमें m की वैल्यू फाइंड करनी है. सो बिटवीन 1 एंड 31, सो लेट 1 एंड 31 के बीच में देर आर m नंबर हैव बीन इंसर्टेड. सो लेट नंबर्स आर a1, a2, a3, a4 and so on. Up to am. So last term will be 31. That means, or ye jo resulted, this is AP. This series, this sequence is AP. So last term means an is 31. Or ye jo n hoga, ye kaun sa term hoga dekhega, kyunki humne m term insert kiye hue hain. Aur pehla term aur ye 31, ye plus 2 term, yani last term will be m plus 2th term. So that means am plus 2 is 31. So an ka formula hota hai, an is a plus n minus 1d. So isse hum use karenge isko. So am plus 2 aa jata hai, a plus n ki jagah m plus 2 minus 1 into d keh sakte hain is equal to 31. So a yahan par kya hai, this is a. So a is 31, sorry a is 1, so 1 रख देते हैं यहाँ पर, 1 plus m plus 1 आ जाता है ये into d is equal to 31, so we can say m plus 1 into d is 31 minus 1 is 30, so finally हम कह सकते हैं कि d is equal to 30 upon m plus 1, so d की value हमने find कर ली. अब अगर हम a1 की बात करें, दिस a1 विल बी a प्लस डी, a2 विल बी a प्लस 2d, सिमिलरली दिस am विल बी इक्वल टू a प्लस md, और अगर हम बात करें m माइनस 1th नंबर, तो इससे पहले am माइनस 1 होगा, सो इससे पहले am माइनस 1 की बात करें, इट विल बी a प्लस m माइनस 1d. अब दिया हुआ है कि 7th टर्म यानी a7 डिवाइडेड बाय m माइनस 1th टर्म am माइनस 1, इट इज गिवन, इट इज इक्वल टू 5y9. तो a7 देखिएगा, यानी a7 यहां पर क्या होगा, द रेशियो ऑफ 7th टर्म, तो यहां पर हम ले लेते हैं ये, इसको कैपिटल लिखेंगे, सो a7 कैपिटल होगा और ये a m माइनस 1, क्योंकि हमने जो नंबर इंसर्ट किए हुए उसकी बात हो रही है, तो a7 बीच में कहीं होगा, इट विल बी a प्लस 7d, सो a7 रख लेते हैं यहां पर, तो a7 विल बी a प्लस 7d डिवाइडेड बाय कैपिटल a m माइनस 1, मीन्स कैपिटल a m माइनस 1 हमने निकाला हुआ है, इट इज a प्लस m माइनस 1d, सो इट इज a प्लस m माइनस 1 इंटू d, इट इज 5y9. सो इसको हम फर्दर लिखेंगे, देखिएगा a की वैल्यू रख देते हैं, a की वैल्यू इज फर्स्ट टर्म इज 1, सो प्लस 7, एंड d की वैल्यू इज 30 अपॉन m प्लस 1 डिवाइडेड बाय 1 प्लस m माइनस 1 इंटू d की वैल्यू, d की वैल्यू इज
30 upon m plus 1. So this is equal to 5 by 9. अब यहाँ पर LCM ले लेंगे, m plus 1, LCM ले लिया तो यहाँ पर इस 1 को 1 upon 1 लिख सकते हैं, इसी तरह से यहाँ 1 upon 1. So m plus 1 हमने LCM दिया, यहाँ बच गया m plus 1 plus, और यहाँ जाएगा 7 into 30 is 210. So this upon, इसी तरह से नीचे m plus 1 LCM ले लिया, यहाँ जाएगा m plus 1 plus 30 m minus 1 bracket, this is equal to 5 by 9. So m plus 1 से m plus 1 cancel out हो जाएगा, हम इसको further simplify कर सकते हैं, it will be m plus 1 plus 210 m plus 211 upon, now this is m plus 1 plus 30 को multiply करेंगे bracket के अंदर, it will be 30 m minus 30, it is equal to 5 by 9. Further इसको simplify कर लेते हैं, so it will be equal to m plus 211 divided by m plus 30 m is 31 m और plus 1 minus 30 is minus 29 बचेगा is 5 by 9. क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, सो 9 को मल्टीप्लाई करेंगे m plus 20 m plus 211 से, तो ये आ जाता है 9 m plus 9 multiplied by 211, it is 1899, it is equal to 5 को मल्टीप्लाई करेंगे, 31 m minus 29 से, तो ये आ जाता है 5 को 31 m से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा 155 m minus 29 into 5 is 145. m के लिए इसको सॉल्व करना है, तो हम इसको लिख सकते हैं 9 m minus 155 m is equal to minus 145 minus 1899, तो कह सकते हैं कि ये आ जाता है minus 146 m और यहाँ पर minus का आएगा minus 2044. तो m will be equal to minus से minus cancel out हो जाएगा 2044 divided by 146, तो ये 14 times जाएगा, so m is equal to 14. Now question 17, इस question में दिया हुआ है, a man starts repaying a loan as first installment of rupees 100. तो इसको first term मान लेते हैं, a is equal to rupees 100. If he increases the installment by rupees 5, ये difference हो जाएगा, और for every term, difference of two consecutive terms will be rupees 5. So it increases rupees 5 every month. What amount he will pay in the 30th installment? That means we have to find out A 30. So क्योंकि ये देखेगा every month he is increasing rupees 5 in his first installment. तो first installment को first term assume करेंगे और difference 5 का हो जाएगा. So A 30 यानी what amount he will pay in 30th installment means we have to find out A 30. So A 30 will be equal to formula है हमारे पास, A n is equal to A plus n minus 1 d. So A 30 आ जाता है, it will be A plus 30 minus 1 D means A plus 29 D. So A 30 is A plus 29 D. ये A की value 100 रख देते हैं, plus 29, D की value 5. So ये आ जाता है, पहले multiplication को solve करेंगे, 29 to 5 is 145. So A 30 will be equal to 245. So thus the 30th installment is of rupees 245. Question 18 में दिया हुआ है, the difference between any two consecutive interior angles of polygon is 5 degree. So इसको d मान लेते हैं, d is 5. The smallest angle is 120 डिग्री, ये स्मॉलेस्ट एंगल फर्स्ट टर्म हो जाएगा 120 डिग्री. फाइंड द नंबर ऑफ साइड्स ऑफ द पॉलीगन, सो लेट नंबर ऑफ साइड्स
इज इक्वल टू एन, एन एन साइड का पॉलीगन है, सो ए इज 120 डिग्री, डी इज 5 डिग्री. नाउ वी नो दैट सम ऑफ द इंटीरियर एंगल्स एंगल्स इज इक्वल टू सम ऑफ इंटीरियर एंगल होता है, देखिएगा 180 एन माइनस 360. तो इसको हम कह सकते हैं इट इज 180 कॉमन ले लेते हैं एन माइनस 2. सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स मीन्स एस एन, ये सीरीज बन गई विद ए इज दिस, डी इज दिस. सो एस एन का फॉर्मूला लिख लेते हैं एन बाई टू, 2a प्लस एन माइनस 1 डी इज इक्वल टू 180 एन माइनस 2. नाउ a की वैल्यू रख देते हैं, d की वैल्यू रख देते हैं, और देखिएगा ये आ जाएगा एन बाई टू, 2 इंटू ए की वैल्यू इज 120 प्लस एन माइनस 1, डी की वैल्यू इज 5 डिग्री, 5 इज 180 एन माइनस 2. सो ये आ जाता है एन बाई टू, और यहाँ पर हम 5 कॉमन ले सकते हैं, 5 कॉमन लेने से यहाँ बचेगा 2 इंटू 24 प्लस एन माइनस 1 बचेगा यहाँ इज इक्वल टू 180 एन माइनस 2. अब हम कह सकते हैं कि n इंटू 2 इंटू 24 इज 48 प्लस n माइनस 1, दिस विल बी इक्वल टू 180, और ये जो 5 बाई 2 है इधर जाके 2 बाई 5 हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई n माइनस 2. सो n को देखिएगा n, और ये होता है 48 माइनस 1 इज 47 प्लस n इज इक्वल टू 5 से 36 टाइम जाएगा, 36 इंटू 2 इज 72 एन माइनस 2. तो ये आ जाता है, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं n को ब्रैकेट के अंदर, सो ये आ जाएगा 47n प्लस n स्क्वायर इज इक्वल टू 72n माइनस 72 इंटू 2 इज 144. साइड चेंज कर लेंगे, एन स्क्वायर प्लस 47n, इधर साइड चेंज करेंगे माइनस 72n हो जाएगा और प्लस 144 हो जाएगा इज इक्वल टू 0. सो फर्दर इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, सो n स्क्वायर प्लस 47n माइनस 72, तो माइनस का बचेगा, तो ये आएगा n स्क्वायर माइनस 25n. 47 को 72 से माइनस माइनस 72, इट विल बी 25, सो प्लस 144 इज इक्वल टू 0. अब 144 के यानी 144 को हम कह सकते हैं इट इज 16 इंटू 9, एंड 16 प्लस 9 इज इक्वल टू 25. सो इसको हम कह सकते हैं एन स्क्वायर माइनस 16n माइनस 9n प्लस 144 इज इक्वल टू 0. n कॉमन ले लेते हैं, n n माइनस 16 माइनस 9 n माइनस 16 आ जाता है इज इक्वल टू 0. इट मीन्स n माइनस 16 फर्दर इज कॉमन, सो यहाँ बचता है n माइनस 9 इज इक्वल टू 0. सो या तो n 16 होगा और n इज इक्वल टू 9 होगा, तो n कैन नॉट बी 16. सो n की वैल्यू 9 हो जाएगी, n 16 नहीं हो सकता. क्यों नहीं हो सकता 16? क्योंकि अगर हम पॉलीगन की बात करें, कैसा भी पॉलीगन है, देखिएगा पॉलीगन के लिए इंटीरियर एंगल का सम यानी सॉरी इंटीरियर एंगल हमेशा लेस देन 180 होगा. इंटीरियर एंगल विल बी 180 इफ वी टेक n इज इक्वल टू 16. तो लास्ट इंटीरियर एंगल, क्योंकि इंटीरियर एंगल बढ़ता जा रहा है 5 डिग्री से, सो लास्ट इंटीरियर एंगल मीन्स ए 16 विल बी इक्वल टू ए प्लस 15d. सो इट विल बी ए की वैल्यू क्या है 120 प्लस 15 इंटू डी इज 5, तो ये आ जाता है 15
5 का तो इंक्रीमेंट है ना, तो 15 इंटू 5 इज 75, सो इट इज 120 प्लस 75, सो इट इज इक्वल टू 195. सो 195 इज ग्रेटर देन 180 डिग्री. सो वी कैन नॉट टेक एन कैन नॉट बी 16. सो इफ वी टेक एन इज 19, एन इज 9 सॉरी, सो ए 9 विल बी इक्वल टू लास्ट इंटीरियर एंगल विल बी इक्वल टू ए प्लस 8 डी. सो इट इज ए इज 120 प्लस 8 इंटू डी इज 5, सो इट इज इक्वल टू 8, 5 इज 40, इट इज 160. सो 160 इज लेस देन 180 डिग्री. सो एन इज इक्वल टू 9 इज पॉसिबल, एन इज 9 इज पॉसिबल. सो नंबर ऑफ साइड ऑफ पॉलीगन इट विल बी 9. ये आंसर होगा. थैंक यू. कीप वॉचिंग अवर यूट्यूब चैनल एजुएट एजुकेशन एनी टाइम. इफ यू फील इट इज बेनिफिशियल फॉर यू एंड योर फ्रेंड्स, प्लीज सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर इट. प्रेस द बेल आइकन टू गेट लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशंस. वी ऑल्सो प्रोवाइड ऑनलाइन एंड ऑफलाइन क्लासेस.